क्या आपको पता है कि जब बर्ड के अंडों को हाथ लगाया जाता है तो वो अंडे को खराब समझकर बाहर फेंक देती है। आखिर बर्ड ऐसा क्यों करती है? दरअसल बर्ड ये जानने में एक्सपर्ट होते हैं कि कौन सा अंडा से बच्चा निकलेगा और कौन सा अंडा से सिर्फ येलो पार्ट निकलेगा, और जो अंडा बच्चा देने के काबिल नहीं होता है उसे बर्ड अपनी घोंसले से बाहर फेंक देते हैं ताकि और बच्चों के लिए घोंसले में जगह बन सके। और यह बात बिल्कुल फेक है कि चिड़िया के अंडों को हाथ लगाने से वो अंडे को फेंक देती है। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि एक कंगारू का बच्चा जन्म के वक्त सिर्फ 1 इंच का होता है? फैक्ट नंबर 3, एक रिसर्च से पता चला है कि ओ ब्लड ग्रुप वाले लोगों के खून मच्छरों को ज्यादा पसंद होता है।